तो चलिए खोलते हैं। अभी क्या खोलेंगे बाबा? कुछ नहीं, चलिए फाड़ते हैं। अनबॉक्सिंग करने का कुछ मजा ही अलग है, साउंड का फील लीजिए। तो ये है ओजीवा का प्लांट बेस्ड प्रोटीन, जिसकी पर सर्विंग में आपको 20 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा। इसका एमआरपी लिखा हुआ है 1300 रुपया, लेकिन मैंने लिया है 1250 रुपये में, तो 50 रुपीज़ डिस्काउंट। तो बड़ा इसको खोलते हैं, चलिए देखते क्या है। पैकिंग के अंदर पैकिंग।